पागल है, चार चार जो दिख रहे हैं ना चांद तेरे लगे हुए हैं। डायनेमिक कपिंग करेंगे वायर में। ओ भाई साहब, अरे भाई साहब, गर्मा गर्म सा लगा। ओ भाई, साथ छोड़ो। यो गोभी खदोलो बाद ऐसी घर के जैसी। आज हम आ चुके हैं सर के पास। सर कहाँ आ चुके हैं आप? मन्नत फिजियो केयर। ये देखो गाइस, मन्नत फिजियो केयर। और एड्रेस ये रहा पूरा, कांटेक्ट नंबर ये रहे। हम आ चुके हैं सेक्टर 63 M3M कॉस्मोपॉलिटन और फ्लाइट ऑफ ड्रीम्स के एकदम पीछे। तो सर आज क्या करने वाले हैं? मेरी थोड़ी ना बैक, लोअर बैक में थोड़ा सा पेन आ रहा है बाइक वाइक चला के, तो आज उसे सेट कर दो बिल्कुल मजेदारी से। सबसे पहले असेसमेंट करेंगे। असेसमेंट करने के बाद अच्छा, हम कायरो आपके लिए करेंगे। अच्छा ठीक है, फुल बॉडी का। फुल बॉडी का। ओके, उसमें मतलब कोई पर्टिकुलर जॉइंट का नहीं होता, हाँ, फुल बॉडी का। full body का ही होता है। जरूरत पड़ती है तो फिर कपिंग थेरेपी भी करेंगे। सही बात है। कपिंग कौन सी करेंगे हम? कपिंग देखते हैं, पहले डिपेंड करता है असेसमेंट के बाद क्या निकल रहा है। चलो डन है गाइस, कपिंग दिखाएंगे आपको बिल्कुल आज धमाकेदार वाली। तो चलो भाई पहले असेसमेंट करवा। क्या हो रहा है सर? पहले क्या हो रहा है? अभी मैं सिर्फ आपके स्पाइन के आसपास की जितनी मसल्स हैं और उनको रिलीज कर रहा हूँ इसके थ्रू। अच्छा अच्छा, ठीक है, जैसा आप देख रहे हो ना, ये पूरा ये वाला एरिया जो है ये काफ़ी ऊपर होता है। ये राइटिंग बहुत ज़्यादा करता है, या फिर आप मोबाइल पे बहुत काम करते हैं। वैसे चीज बढ़िया है ये मसाला। ये हाइपर बोल्ट है। Beginning, we are free at last, living life just like we're supposed to. Goodbye to the past. लाडले क्या फील कर रहा है? बढ़िया नींद आ गई थी मुझे। तो बाबा लग रहा है। मेरे को नींद आ जाती है। चल बालों की भी कोई थेरेपी होती है? हाँ, बालों के लिए क्या हुआ? क्या कर सकते हैं बताओ बढ़िया से? हमारे बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ रही। थेरेपी करा लो, थेरेपी या फिर कपिंग करा लो हिजामा बालों के पे लिए? भी? लेकिन बाल उतारना पड़ेगा। ओह हैं? नहीं नहीं, इसके उतार दो सर, इसके कम आ रहे हैं। नहीं नहीं, बहुत आ रहे हैं। देख लो, ये जो है दोनों ये ऊपर है। ठीक है, दोनों की डिस्टेंस डिफेक्टिव पीस हाँ, है ये। ठीक है। अभी क्या करेंगे, पहले सर्वाइकल से चेक करेंगे। चलो। सर नेक को राइट तरफ टर्न करेंगे, बस यहीं पे रोक लेंगे, नीचे रखेंगे। चेंजेस हो गया, बराबर हो गया। सही कह रहे हो। वापस लेके जाएंगे। नीचे हाँ ठीक है। सही कह रहे हो। भाई इतना तो आजकल सब नहीं मिलेगा। अभी ठीक है। ठीक है सर, वैसे ही वो है। एक लंबी पूरी सांस वैसी लेंगे, लेंगे। सांस छोड़ो। ओ भैंस की आँख, क्या हुआ? बड़ी तगड़ी आवाज है यार। ना हाँ, चलो सांस छोड़ो। दो है। सांस लो फिर से, सांस छोड़ो कंप्लीट। लूं सांस। जब मैं बोलूँगा तब लंबी सांस लो, सांस छोड़ो, बस। फिर से सांस लो, सांस छोड़ो। कैसा लगा? यहाँ आए थे बहुत ज्यादा, हाँ। यहाँ हल्के हल्के आए। क्योंकि यहाँ ऑलरेडी हो रखा है ना, थोड़ा सा फिट रहता है। बाइक कम कर दी तूने चलानी। दोनों हाथ साइड में रख लेंगे। पीछे वाली चीज नहीं उठानी भाई, नीचे रखो उसको। वो इतनी उठी हुई है। क्या करते थे? दूर रखो। ओह झटका आया। नीचे हल्का सा है। लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ो, निकला, लेकिन बहुत अच्छी नहीं। सर ये सेशन करते करते मैं थोड़ा सा आपसे एक नॉलेज लेना चाहूँगा। आपका क्या एक्सपीरियंस है इस लाइन में? कितना एक्सपीरियंस हो गया और कहाँ कहाँ से आपने क्या क्या चीज़ें करी हैं? थोड़ा सा प्लीज़ एक्सप्लेन करेंगे। मैंने बैचलर किया है फिजियोथेरेपी में, मास्टर्स किया मैंने फिजियो में, स्पोर्ट्स इंजरी में। क्या बात है। उसके बाद जो है मैंने फेलोशिप की है हम्म, ऑस्टियोपैथ में। ठीक है। ठीक है,
आपके पास सर बहुत सारे केसेस आए होंगे ऐसे, जैसे मतलब अभी आप कर रहे हो इसकी बॉडी में आपको जो आपने कमियां दिखाई, जैसे कि वो अभी आपने बताया था, और भी कुछ लगा आपको कि कुछ है जो चीज चेंज हो जाएगी आपके करने के बाद? अभी जैसे ये दिखाया था ना मैंने, हाँ जी। अभी ये सेशन किया मैंने, उसके बिल्कुल। बाद ही ये नीचे आ गया। बिल्कुल। क्योंकि बाइक ज्यादा चलाते हैं तो वो ये बिल्कुल वाली वैसी हो जो जाती है, चीज़ ना उठ जाती है। prominent हो जाती है। दूसरा जो है ना, जब ये सेशन कर लेंगे ना तो एक बार सर से पूछेंगे कैसा इनको फील हो रहा है। ठीक जो है। इनका अभी स्ट्रेस है या हेडेक रहता है, जो भारीपन रहता है, नींद की जो कमी होती है ना, वो सारी चीजें क्लियर हो जाए। ठीक है। तो सर हम एक्सपीरियंस पे थे आपके, तो कुछ कहना चाहते हैं, आपका क्या क्या था? और एक्सपीरियंस में मैंने फेलोशिप की है इसमें ओस्टियोपैथ एंड कायरो में। ठीक है। उसके अलावा मैं सर्टिफाइड प्रैक्टिशनर हूँ ड्राई नीडलिंग में, कपिंग थेरेपी में, काइनेसियो टेप में, जो स्पोर्ट्स टेप होते हैं। क्या बात है। तो सर के पास बहुत सारे लोग आके सेशंस लेके जा चुके हैं एंड दे ऑल आर सर्टिफाइड। एंड देन गाइस, हमारा मेन मोटो यहाँ पर आने का यही था, आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन देना कि कहाँ पर आया जाए। करेक्ट पर्सन के पास अगर आप हो ना, तो आपको कोई मिसगाइड नहीं कर सकता इस चीज़ के लिए। और इस सेशंस के चार्जेस भी आपको अगर जानने हैं, कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा होगा सर का सामने, सारे नंबर्स पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो डिस्काउंट भी मिलेगा एंड डिस्काउंट भी मिलेगा। हमारा नाम लेके आप सिर्फ इतना बोल दो कि SRV की वीडियो देखी है, देसी बॉय की वीडियो देखी है सर, डिस्काउंट देके ऑलरेडी आपको डिस्काउंट मिलेगा। एंड कुछ कूपन्स हमें सर ने दिए हैं, वो भी हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। सब्सक्राइब करना पड़ेगा। हम अपने सब्सक्राइबर्स को देंगे वो, सिर्फ अपॉर्चुनिटी। ठीक है, लूज रखेंगे सर। नेक का करें तो थोड़ा सा नीचे जाएंगे पहले, जितना लूज रखेंगे उतने से अच्छा होगा। ठीक है, रियल बाबा लग रहा है। और मैं इस वाली वॉइस को मिस नहीं करना चाहता। ठीक है, बस आप कुछ मत करिए, मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। लूज रखेंगे। ओ भाई आ गई भाई, आ गई आ गई आ गई। कैसा लगा? मजा, आराम लग रहा है। लूज रखेंगे। गर्दन में थोड़ा था यार, 2-4 दिन मेरे से। तो कर दिया इन्होंने, सही बिल्कुल। भाई गाड़ी उस दिन भी तूने मेरे से चलवाई, सारे काम तू मेरे से करवाता है। आवाज आएगी इसमें सर? आवाज तो नहीं, कहाँ की आवाज आएगी इसमें? कंटेनर चल। भाई देखो गाइस, पूरी तो नहीं मेहनत चल- लगती है। ओ भाई आ साहब, गया, आया आया। बहुत जबरदस्त आया। भाई ये उम्मीद करी थी ये सेशन में आपको ये चीजें मिलेंगी देखने को। कैसा फील हो रहा है ये बढ़िया बताओ? लग रहा है। मतलब बैग में इतने नहीं निकल रहे, बैग मतलब ठीक है अभी। ये अभी काफी था। आपके नेक ये में ज्यादा था। हाँ, नेक में नेक थोड़ा में ज्यादा straight। था। नेक पे टॉप मैंने भी आपको है। बताया ना, नेक में थोड़ा हेलमेट वो वाला पहन के ना, और गाड़ी चलाने की वजह से हो गया था सिस्टम। थोड़ा सा नेक की कुछ ना एक्सरसाइजेस मैं एक्सप्लेन कर दूँ, वो कंटिन्यू Done. किया। आया शोल्डर में, आया सॉरी, यहाँ पे एल्बो पे। वैसे मैं करता हूँ। यहीं पे लूज रखेंगे बस। ठीक है, गाइस प्रोसेस देखो कितना तगड़ा है। तो नहीं जाऊंगा नीचे। नहीं गिरोगे। डर लग रहा है भाई को, बट कोई बात नहीं, फील है। ये सेशंस लेने के लिए अगर आपको आना ना भाई, तो पूरा पेशेंस रखना पड़ेगा अपने अंदर, तरीके से डरना नहीं है। ये देखो आवाज आया। सुनी गाइस आप लोगों ने? ये चीज है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ भाई, आपने- बहुत जबरदस्त आपने- एक्सपीरियंस। क्लेरिफिकेशन दे दिया, मतलब आया। इस पे भी आ गया सर, आवाज आई होगी आवाज हमारी आई है। ऑडियंस को। आवाज आई थी। आई है भाई, अभी दूसरा मेरे को तो पता चला, बाकी अब कैमरे में आए ना आए। चेक कर लेंगे। ये लूज रखेंगे। आ गया। अभी एक और करेंगे। आया है। कैसा लगा? जैसे से आते हैं ना ये पटाखे, बॉडी रिलैक्स हो जाती है। बिल्कुल। एक बिल्कुल लोअर बैक का। लोअर बैक का भी किया था, और मिड बैक का पूरा एक नंबर का जाएगा। इधर देखेंगे कैमरे की तरफ। आ गया भाई। और ये बहुत ज्यादा था। ये दोनों ने इसको बैंड कर दो। हाथ एंकल रेस्ट करेंगे, दोनों फिंगर दोनों हाथ की सर के पीछे रखेंगे हाथ। ठीक है, लूज रखना है बॉडी को। लूज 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 लूज।
तो गाइज अभी हमें सर कह रहे थे कि यार तुम लोग फिट हो। हमने बोला हम फिट हैं सर, हम फिट हैं, लेकिन हमें ना यहाँ पर आने के बाद पता चला हम फिट नहीं है, हमें फिट होने में टाइम लगेगा। इतना नीचे आया। सही बात है यार, देखो देख सकते हो तुम्हारे सामने है भाई। एक दो एक्सरसाइज मतलब ये हर मंथ करा लेना चाहिए मेरे हिसाब से। बिल्कुल। मंथ में एक सर ने बोल तो दिया अब हर महीने आप आओ। सर ये क्या लग रही है थोड़ा सा बताएंगे? ये मॉइस्चराइजर है, ठीक है फ्रिक्शन को कम करने के लिए ना, ठीक है, ताकि वो जो कप लगाएंगे वो स्मूथली एकदम से मतलब इजीली वो मतलब यहाँ पे घूम सके, है ना? हाँ बिल्कुल करेक्ट। क्या बात है गाइस। भाई थोड़ा डरा हुआ है, लेकिन डर मत, बहुत इजी स्टेप्स हैं, मैंने भी करवाया है। फायर कपिंग में जो हम अभी जो मेथड यूज करने वाले हैं ना, गाइस वो डायनेमिक कपिंग करेंगे फायर में। ओ भाई साहब गर्मा अरे भाई साहब गर्म सा लगा यार कुछ। ओ भाई ये निशान पता है कैसे पड़ रहे हैं? तोड़े वाले भाई साहब। क्या लाल हो गया? हाँ भाई मतलब इतना नहीं हुआ, ये इतना नहीं हुआ, मतलब चिंता मत करिए। ठीक है, अगर हो जाएगा तो। कोई ना करो। भाई स्किन देखो यार गाइस कैसी इकट्ठी हो रही है, जैसे ये लगा रहे हैं, देखो ये देखो। वो वैक्यूम Movement। प्रेशर बन जाता है। हाँ ये सर मैं पहली बार करा रहा हूँ ये फायर। अच्छा मैंने ये ट्राई कराई है। जो हम जब वैक्यूम कर रहे हैं ना, वो फायर के थ्रू कर रहे हैं। मतलब पीठ में तुरंत गर्माहट जाएगी तो ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा। जी ओ भाई साहब ये नीचे वाले दो तो चिपक ही गए बिल्कुल, पता चल रहा है इनका। हड्डी क्या में जाके बात है। चिपक गए सीधा। है? पागल है ये चार जो दिख रहे हैं ना, चांद तेरे लगे हुए हैं। ऐसे गजब लग रहे हैं। लाल हो गए, फूल गया भाई ऊपर तक, हैं। बाहर निकल आई भाई। वो देखो यार गाइस, देखो कैसे फूल रहा है, ये देखो भाई वो जो फूल रहा है ना वही आराम देगा। जो भी है ब्रो, इन्होंने तेरी नब्ज पकड़ ली ना, कहाँ पर दिक्कत आ रही है तेरे को, बस वही कर रहे हैं यार भाई। दिक्कत यार तेरे भाई। सर अब ये क्या कर रहे हैं? मैं इससे ना डायनामिक कर रहा हूँ, मतलब रिलीज ही कर रहे हैं ना, जो स्पाइन के आसपास की जो मसल्स है ना, ये सब वैक्यूम के साथ। भाई साहब देख सकते हो भाई, बहुत बढ़िया भाई, हो निशान पड़ गया। अरे कहाँ हुआ यार, तू सबर रख यार, दिखाओ मेरे को। तुझे दिखेगा नहीं। इसकी पूरी मुंडी उल्टी घुमा के सर एक बार फिर दिखा के दोबारा से एडजस्ट कर दो। ठीक है, ये कहना चाह रहा है। तो यूजुअली गाइस इस सेशन को कम से कम 25 मिनट्स लगते हैं। चल रहा है आपका। हाँ हाँ मुझे पता नहीं मैं इधर है ना, रेड हो गया अच्छे से। हाँ बिल्कुल परफेक्ट आया भाई ये ये। ना आपका ये सर 25 मिनट्स में पूरा कंप्लीट हो जाता है आपका, है मुश्किल से 25। 15-20 मिनट में। भाई? बहुत बढ़िया। ओ भाई कैसा फील कर रहा था? अच्छा लग रहा है, मतलब बैग ऐसी लग रही है खुल गई हो। अच्छी लग रही है ना? ठीक है। तो गाइज अगली वीडियो हमारी देखना जरूर, उसमें हम आपको दिखाएंगे पूरा प्रॉपर तरीके से। क्या दिखाएंगे लाला? पिजामा कैसे होता है? स्टेज 1। तो गाइस सारा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया, कितना बढ़िया रिलैक्स हुआ। ये रहे हमारे डॉक्टर साहब। कैसे हो डॉक्टर साहब? मैं ठीक हूँ, आप बताइए। आप बहुत बढ़िया, मजा आ गया, अच्छा लग रहा है। मतलब बॉडी खुली हुई, 1-1.5 महीने से मैं जिम नहीं गया, काफी स्टिफ हो गई थी बैक भी। तो इसके बाद हम कराएंगे हिजामा, क्योंकि बैक में थोड़े से पिंपल आ रहे हैं, तो वो बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। बिल्कुल आपका जो बैक जो टॉक्सिक सा जो दिख रहा था ना, उसमें दर्द एकदम नहीं होगा? नहीं, दर्द होता है उसमें? दर्द नहीं कैसा मुंह बना लिया? तो नहीं, गाइस नहीं। अगर आपको इस टाइप का सेशन लेना तो सारी डिटेल मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। इनका फोन नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, और हमारे सब्सक्राइबर के लिए डिस्काउंट है धमाकेदार, और कूपन भी हम बांटेंगे। लेकिन इंस्टाग्राम पे फॉलो करो दोनों को फटाफट। मन्नत फिजियो केयर सेक्टर 66 M3M कॉस्मोपॉलिटन, फर्स्ट फ्लोर R2 134। फ्लाइट ऑफ ड्रीम्स। चलो गाइस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, भाग के, और बेल आइकन दबाना मत भूलना, वरना तुम्हारी बैक हो जाएगी टॉक्सिक और तुम्हारा दिमाग हो जाएगा हद से ज्यादा टॉक्सिक। मेरे भाई का नाम क्या है? करने को करा दूं मैं भी छावनी परेड, पर अपने माथे पड़ते सारे बावली तरेड़। मुझसे पहले लड़के आ जाएंगे सूतने, और तेरे लूप पे जूत बजेंगे थूत पे। लेवल ही अलग है तेरे भाई का।